my channel. If you're new here, please make sure to subscribe if you're one of my subscribers and are here to watch my video. Thank you so much for coming back. And welcome to the second episode of Self Love Sunday. So the episodes of Self Love Sundays are all about taking care of yourself, your face, your body, your hair, your mind and everything else. So in today's video, I'm going to talk about why I started shaving my face and how it's so convenient and why you should switch to shaving as well. So I started shaving my face because threading was too painful for me. I used to start crying out of pain. Don't have the threshold for the pain जो दूसरी लड़कियाँ कर पाती हैं. I just don't. I would either start sneezing और मेरे आंसू निकलने लग जाते थे and it would get like really embarrassing. I mean, comment down below if this happens to you as well, because I went through it for almost 5 to 6 years and I was like, I'm done. I need to find another alternative. When I did, I stuck to it. So now, yeah. Now it's been over, I guess, 4 or 5 years. That first of all, it's painless, it's cheap, I don't have to go out of my house, I can do it anywhere and anytime, and I don't have to depend on anyone else. But embarrassed also to go back to salon and face that parlor wali auntie who would be like, arre beta aaj mat rona, and I was like, I can't control it. I was like, I have to find something else to do. So I found this. सबसे पहले तो मेक श्योर कि तुम्हारी जो स्किन है वो कम्प्लीटली क्लीन हो. वॉश योर फेस. ऑलवेज मेक श्योर टू हैव योर स्किन मॉइस्चराइज बिफोर यू स्टार्ट शेविंग. सो वॉट आई वुड सजेस्ट इज आफ्टर यू वॉश योर फेस एक अच्छा सा मॉइस्चराइजर लगा लो, बट ऑल्सो कीप अनदर मॉइस्चराइजर हैंडी. सो आई हैव विद मी जेल बेस्ड मॉइस्चराइजर, क्योंकि मेरी स्किन ऑयली है तो आई प्रेफर दीज. लेट्स गेट स्टार्टेड. सो आई हैव दिस मॉइस्चराइजर विद मी. So I'm gonna apply it सबसे पहले तो on my forehead because वहाँ पे मेरे ज़्यादा hair growth है. There are lot of hair and I didn't shave my face just for this video. I use these razors from Safe. You can get them from Nykaa or on Amazon also. And अपनी skin को यहाँ से ऐसे tight पकड़ के you just have to start going like this. इससे स्किन की एक्सफोलिएशन भी हो जाती है, एरिया क्लीन होता चला जा रहा है, राइट? एंड दिस इज द मोस्ट सैटिस्फाइंग बिट. आईब्रोज के पास अभी हम नहीं जाएंगे, दैट नीड्स अ डिफरेंट लेवल ऑफ कॉन्सेंट्रेशन. इट्स रियली सिंपल, इट्स रियली सिंपल एंड यू कैन लाइक सी द डिफरेंस. तो आईब्रोज का मेरा कोई ज़्यादा कुछ खास स्पेशल फंडा नहीं होता. आई जस्ट रिमूव द एक्स्ट्रा हेयर एंड दैट्स अबाउट इट, बिकॉज ज़्यादा नीचे चला गया तो इट्स गना रुइन द शेप. तो द आईब्रोज आर डन. आई मीन दे लुक नेचुरल. मैंने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया, इट्स जस्ट द नेचुरल शेप. I've just removed the extra hair, that's it. So now I'm gonna do the cheek. This takes a little precision because काफ़ी ये वाला एरिया बहुत सेंसिटिव होता है, तो यू नीड टू मेक श्योर दैट यू डोंट कट योर सेल्फ एंड ऑल्सो यू नीड टू मेनटेन दिस. एंड बट हाउ डू यू मेनटेन दिस, विल सी. See that? Disgusting. I was like really skeptical of doing this on camera, but I was like, okay, that is like very a normal thing. We shouldn't be disgusted by this. If you're into makeup and तुमने अभी तक अपना face shave करके नहीं देखा है, you're missing out on a lot, because the way the foundation just flows and is glides on your face and stays on your face is like incomparable. इट्स लाइक दी बेस्ट फीलिंग एवर. तुम्हारा मेकअप बहुत ज़्यादा टाइम तक के लिए स्टे करता है, केक ही नहीं लगता बिल्कुल भी, एंड इट्स योर स्किन जस्ट फील्स लाइक अमेजिंग एंड रियली सॉफ्ट. सो द ट्रिक टू शेविंग दिस पार्ट इज टू मेक श्योर दैट ऑल द हेयर इज बिहाइंड योर ईयर एंड देन यू कैन जस्ट शेव इट
from here. Now comes the risky part, shaving the mustache. So this is how my skin looks like now, like really soft, really clean. काफ़ी difference है, as you can see, काफ़ी मुझे clean feel हो रहा है. तुम ये हर दो हफ्ते में कर सकते हो, उससे ज़्यादा frequently मत करना, because अभी जैसे मैंने अभी शेव किया है तो मेरी स्किन को एटलीस्ट 2 डेज चाहिए विदाउट एनी मेकअप, विदाउट एनी हार्श केमिकल्स एंड विदाउट एनी एक्सफोलिएशन. इट नीड्स टू ब्रीथ बिकॉज ऊपर की एक बहुत ही बारीक सी लेयर मैंने शेव करी है, राइट. सो अभी ये थोड़ी सी इरिटेटेड होगी, थोड़ा सा तुम्हें इचिंग भी फील हो सकती है, थोड़ी सी ड्राइनेस भी फील हो सकती है एंड किसी किसी को जलन भी महसूस हो सकती है, विच इज़ लाइक कम्प्लीटली नॉर्मल. जब आप शेव करते हो तो पहले के 1-2 घंटे ये फील होता है. सो अब मैं क्या करूँगी, फेस वापस से वॉश करूँगी, वापस से मॉइस्चराइजर लगाऊंगी एंड आई ऑल्सो हैव अ स्किन क्रीम विच आई यूज फॉर लिटिल बम्स हेयर एंड देयर, बिकॉज मुझे पता है कि मेरी स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव. इफ आई डोंट अप्लाई अ मेडिकल स्किन क्रीम इट्स गोना ब्रेक आउट लाइक रियली फास्ट. सो इन ऑर्डर टू अवॉइड दैट आई एम गोइंग टू अप्लाई अ स्किन क्रीम. इफ यू हैव वन यू कैन यूज दैट एज वेल. हेयर ग्रोथ थिक नहीं होती है, इट जस्ट दैट द सेम हेयर ग्रोज बैक. जैसे बाल पहले आए थे सॉफ्ट फजी पतले, वैसे ही वापस से आएंगे एंड देन यू कैन शेव इट ऑल ऑफ. सो दिस वॉज लाइक द इजिएस्ट थिंग टू डू एंड इफ यू डिसाइड टू कन्वर्ट टू अ फेस शेवर, लेट मी नो इन द कॉमेंट्स डाउन बिलो. आई होप दिस वीडियो वॉज हेल्पफुल फॉर यू एंड आई एम ऑल्सो होपिंग कि तुम्हारे मन में फेस शेविंग को लेकर जो भी कोई क्वेश्चन थे वो क्लियर हो चुके होंगे. अगर फिर भी कोई क्वेश्चन मन में रह गया है तो मुझे कमेंट्स में बता दो, नहीं तो यू कैन ऑलवेज फाइंड मी ऑन इंस्टाग्राम एंड यू नो साइन टू माई DMs, लेट मी नो व्हाट यू थिंक ऑफ इट. और अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारे पास कोई ऐसा आइडिया है जिसको मैं सेल्फ लव संडे एपिसोड में कन्वर्ट कर सकती हूँ तो लेट मी नो, आई विल बी हैप्पी टू शूट अ वीडियो फॉर यू. दिस वॉज द सेकंड एपिसोड ऑफ द सेल्फ लव संडे सीरीज. आई होप यू रियली लाइक दैट एंड इफ यू हैवंट सब्सक्राइब टू माई चैनल येट, मेक श्योर टू डू सो, लाइक दिस वीडियो, कॉमेंट डाउन below and share it with your friends. Thank you so much for watching. See you next time.